तो गाइस ये हमारी नेक्स्ट वीडियो है। तो हमने अपना लैपटॉप खोल लिया है और यह रही हार्ड डिस्क और ये कैडी में हमने इसको फिट कर दिया है। ये मैंने अलग से इसलिए लगाया है ताकि मुझे लैपटॉप दोबारा ऑन ना करना पड़े और उसको मैं ईज़िली अदरवाइज़ मुझे ज़रूरत पड़ती है तो मैं इसको साइड कर सकूँ। ये मैंने इसकी टैपिंग कर दी है ताकि इसको मैं स्लाइड कर सकूं और कोई रीज़न नहीं है। तो चलिए गाइस, इसको आपको अपना वो निकाल कर यहाँ फिट करना है। बहुत इजीली फिट हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं ये फिट हो गया है। तो अब हम अपने सिस्टम को बंद करते हैं। गाइस कनेक्टर इस तरह लगा हुआ है। हमें बंद करने के बाद ये सारे कनेक्टर लगाने हैं जो आप देख रहे हैं भटक रहे हैं। इसमें कनेक्टर अभी दिखाता हूँ आपको। गाइस 1 2 3 और 1 4, ये चारों कनेक्टर हमें ऑन करने हैं। इसके अलावा ये नहीं हो सकता। तो गाइस ये हमने कनेक्टर लगा दिए हैं। तो अब ये इसका कीबोर्ड लगाते हैं। तो उसके लिए हमें ये चीज़ इसके अंदर डालनी पड़ेगी। आप देखते हैं ये लॉक है, तो इसे दबाकर बंद कर देंगे। गाइस पहले हम अपना लैपटॉप चेक कर लेते हैं। मैंने इसमें ऑलरेडी विंडो इंस्टॉल कर रखी है अदर सिस्टम से। तो चलिए हम सिस्टम ऑन करके देखते हैं अपना। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, एरर आ रही है तो हमें विंडो शायद दोबारा डालनी पड़ेगी, पर हमारी एसएसडी वर्क कर रही है। तो चलिए हम अपने सिस्टम को बंद करते हैं, उसके बाद विंडो चढ़ाएंगे। तो हम अपना ये लगा लेते हैं। ये हमारी एसएसडी है 500 GB। तो हम चाहें तो उसको लगा सकते हैं, अदरवाइज नहीं तो हम इसको भी लगा देते हैं क्योंकि हमारा इसमें इम्पोर्टेंट डाटा पड़ा है। इसके पेज लगाते हैं।
गाइस ये हमने पैच कर दिए हैं, रजिस्ट्री लगा दी है। तो ये हमारी एलईडी इजीली इंस्टॉल हो चुकी है। तो हम इसको यूज़ करने के लिए रेडी हैं। अब हम इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम दोबारा चलाएंगे ताकि हम इसका यूज़ कर सकें। वही ये था इसका प्रोसेस। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।